फिल्म एक्टर अमिताभ बच्चन ने दिल्ली कमेटी को गुरुद्वारा रकाबगंज साहब विखे गुरु तेग बहादुर जी के नाते बन रहे कोविड केयर सेंटर लिए 2 करोड़ की RTGS की है। यह कहा जा रहा है कि अमिताभ बच्चन का वड्डी भूमिका सी जदों सिख नसलकुशी हुई है इंदिरा गांधी की हत्या तो बाद ते इस व्यक्ति तो जोड़ा है इस तरह का फड लेना नहीं बनता। ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਇੱਥੇ ਇਨਵੋਲਵ ਹੈ ਅਮਿਤਾਭ ਬੱਚਨ ਵੀ ਆ ਉਹਦਾ ਵੀ ਇਹ ਫਰਜ਼ ਨਹੀਂ ਬਣਦਾ ਕਿ ਜੇ ਉਹਨੇ ਦਾਨ ਦੇਣਾ ਹੈ ਤਾਂ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਦੇਵੇ ਕਿ ਸਾਡੇ 'ਤੇ ਆਸਾਨ ਚੜਾ ਕੇ ਉਹ ਖੂਨ ਦਾ ਮੁੱਲ ਦੇ ਰਿਹਾ। ਸਾਡੇ ਲੀਡਰ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਇਹ ਦਲਾਲੀ ਦਾ ਕੰਮ ਦੇ ਕੇ ਅਤੇ ਇਹਨੂੰ ਕਾਲ ਤਖ਼ਤ 'ਤੇ ਲਿਆ ਕੇ ਜੀ ਚਲੋ ਜੋ ਕੁਝ ਹੋ ਗਿਆ ਭੁੱਲ ਜਾਓ ਜੀ। ਸਾਡਾ ਦਲਾਲ ਹੈ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਦਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਵੇਲੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਹੈ ਸਰਸਾ, ਜਿਹਨੇ ਇਹ ਸਰਸੇ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਮਾਫ਼ੀ ਦਿਵਾਉਣ 'ਚ ਬੜੀ ਅਹਿਮ ਭੂਮਿਕਾ ਨਿਭਾਈ ਅਤੇ ਗਰੰਟੀਆਂ ਨੂੰ ਗਾਲ ਮੰਦਾ ਤੱਕ ਵੀ ਕੱਢਿਆ, ਰੋਹ ਵੀ ਪਾਇਆ ਕਿ ਜੇ ਨਾ ਮੰਨੇ ਤਾਂ ਇੱਦਾਂ ਹੋਊਗਾ। ਉਦੋਂ ਸਰਸੇ ਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਏ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਪੈਸੇ ਲੈ ਰਿਹਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਇਹ ਆਕੜਾ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਸਾਡਾ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਖੂਨ ਜਿਹੜਾ ਡੁੱਲਾ, ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਖੂਨ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਹੱਥ ਲਿਬੜੇ ਨੇ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਹੱਥਾਂ 'ਚੋਂ ਸਿੱਖ ਕਦੀ ਦਾਨ ਨਹੀਂ ਦੇ ਦਿੰਦੇ। ਸਿੱਖ ਤਾਂ ਆਪ ਦੇ ਦਾਨੀ ਨੇ, ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ ਆਪਣੇ ਦਸਾਂ ਨੌਵਾਂ ਦੀ ਕਿਰਤ 'ਚੋਂ। ਇੱਥੇ ਅਕਬਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਗੀਰਾਂ ਨਹੀਂ ਕੰਮ ਆਈਆਂ, ਇੱਥੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਟੱਕਾ ਟੱਕਾ ਕੰਮ ਆਇਆ। ਇਹ ਬੇਲੋੜੇ ਜਿਹੇ ਅਤੇ ਬੇਗੈਰਤ ਜਿਹੇ ਅਤੇ ਨਿਗੋਰੇ ਜਿਹੇ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਬਿਜ਼ਨਸਮੈਨ ਅਤੇ ਸਾਡੀਆਂ ਸੰਸਥਾਵਾਂ 'ਤੇ ਪਾਗਲ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਕਾਬਜ਼ ਹੋ ਗਏ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਧਰਮ ਦਾ ਗਿਆਨ ਹੈ। ਆਪਣੇ ਬਲਾਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਮਿਤਾਭ ਬੱਚਨ ਨੇ ਨੋਟ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਕਿ ਸਿਰਫ 2 ਕਰੋੜ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ ਆ, ਪਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਮੈਂ 10 ਕਰੋੜ ਰੁਪਈਆ ਦਿੱਤਾ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ। ਡੈਲਸਰ ਸੈਂਟਰ ਮੈਂ ਬਣਾਇਆ, MRI ਮਸ਼ੀਨ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਨਾਨੀ ਨਾਨਾ ਅਤੇ ਮਾਂ ਦੀ ਯਾਦ ਵਿੱਚ ਦਿੱਤੀ, ਅਤੇ ਇਹ ਨਾਨੀ ਨਾਨਾ ਅਤੇ ਮਾਂ ਜਿਹੜੀ ਆ ਅਮਿਤਾਭ ਬੱਚਨ ਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ ਅਤੇ ਸਰਸੇ ਨੂੰ ਯਾਦ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਸਾਡੀ ਕੌਮ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਨੁਕਸਾਨ ਕਰ ਰਿਹਾ ਜਾਣ ਬੁੱਝ ਕੇ, ਸਭ ਕੁਛ ਜਾਣਦਿਆਂ ਹੋਇਆ ਇਹਦੇ ਪੈਸੇ ਲਏ ਅਤੇ ਵਰਤੇ ਅਤੇ ਸਾਡੀ ਕੌਮ ਤੋਂ ਲੁਕਾ ਕੇ ਵਰਤੇ, ਅਤੇ ਅੱਜ ਇਹ ਝੂਠ ਬੋਲਦਾ ਪਿਆ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿ ਇਹ ਪੈਸੇ ਅਮਿਤਾਭ ਬੱਚਨ ਕੋਲ ਆਏ। ਜਿਹੜੇ ਅਪਰੂਵਲ ਨੇ ਬਿਆਨ ਦਿੱਤਾ ਮੈਜਿਸਟਰੇਟ ਦੇ ਅੱਗੇ, ਉਹ ਇਤਰਾਜ਼ ਕਰੇ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ 'ਤੇ, ਉਹਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਹਾਈਕੋਰਟ ਜਾਵੇ ਅਤੇ ਹਾਈਕੋਰਟ ਨੂੰ ਸੁਣੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸੁਣਿਆ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਦੇ। ਹਾਈਕੋਰਟ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨੂੰ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਤਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਬਿਆਨ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਉਹ ਬਕਾਇਦਾ ਇੱਕ ਲਾ ਦੀ ਮਰਿਆਦਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਮੈਜਿਸਟਰੇਟ ਨੇ ਲਿਆ ਕਿ ਇਸ ਬੰਦੇ ਨੇ ਦਿੱਤਾ, ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਵਰ ਵਿਜੇ ਪ੍ਰਤਾਪ ਦਾ ਕੋਈ ਰੋਲ ਨਹੀਂ। ਇਹਦਾ ਰੋਲ ਸੀ ਬਿਆਨ ਦੇਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਰੱਦ ਕਰਕੇ ਅਤੇ ਕਲੀਨ ਚਿੱਟ ਨਹੀਂ ਦੂਸਰਿਆਂ ਨੂੰ ਦੇ ਸਕਦੇ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਅਸਲ ਮੁਲਜ਼ਮਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਵੇਦਨਾ ਹੈ, ਸਾਡੀ ਪੀੜਾ ਉੱਥੇ ਹੈ ਕਿ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਚੋਰੀ ਕਰਨਾ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਅੰਗ ਖਿਲਾਰਨੇ ਅਤੇ ਲਲਕਾਰ ਕੇ ਵੰਗਾਰ ਕੇ ਪਾੜਨੇ ਜੀ, ਉਹ FIR ਆਮ ਸਿੱਖ ਲਿਖਾ ਰਹੇ ਨੇ ਤਿੰਨੇ ਜੀ। ਉਹਨਾਂ FIR ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਜਿਹੜੇ ਦੋਸ਼ੀ ਸੀ, ਜਿਹੜੀ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਸੀ ਉਹ ਤਾਂ ਕਲੀਨ ਕਰਤੀ ਹਾਈਕੋਰਟ ਨੇ। ਜਿਹੜੇ ਜਿਹਨੂੰ ਕਲੀਨ ਚਿੱਟ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਅਫਸਰ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਕਰਤਾ, ਨਵੀਂ ਸਿੱਟ ਉਹਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਵਿਚਾਰੂਗੀ? ਮੇਰਾ ਸਵਾਲ ਇਹ ਹੈ ਜੀ, ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬੇਅਦਬੀ ਦਾ ਮਾਮਲਾ ਕਿਵੇਂ ਅੱਗੇ ਲਿਆ ਸਕਦੇ? ਇੱਕ ਥਾਣੇ ਦਾ ਮੁਨਸ਼ੀ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਦੱਸ ਸਕਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਕਿਸ ਪੁਲਿਸ ਅਫਸਰ ਨੂੰ ਕਿਹੜੀ ਰਾਈਫਲ ਦਿੱਤੀ, ਉਹਨੂੰ ਕਿੰਨੀਆਂ ਗੋਲੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ, ਉਹਨੇ ਵਾਪਸ ਕਿੰਨੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜੀ? ਇਹ CM ਹੋ ਕੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਦੱਸਦਾ ਜੀ? ਇਹ ਝੂਠ ਕਿਉਂ ਬੋਲਦਾ? ਸੋ ਸਰਕਾਰ ਜਸਟਿਸ ਕਰਨਾ ਚਾਹੇ, ਚੋਰ ਨੂੰ ਚੋਰੀ ਦੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਫੜਿਆ ਜਾਏ ਤਾਂ ਕੋਈ ਇਤਰਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਜੀ। ਲੇਕਿਨ ਤੁਸੀਂ ਆਨੇ ਬਹਾਨੇ ਨਾਲ ਉਹ ਲੰਬਾ ਲੈ ਜੋ ਖਿੱਚ ਕੇ ਅਤੇ ਉਹ ਸਾਡੀ ਕੌਮ ਲਈ ਜਿਹੜਾ ਬੜਾ ਨੁਕਸਾਨਦੇਹ ਸਾਬਤ ਹੋਇਆ ਪਹਿਲਾਂ, ਤਾਂ ਹੁਣ ਵੀ ਹੋਊਗਾ। ਮਹਿਬਲ ਕਲਾਂ ਜਾਂ ਕੋਟਕਪੂਰੇ ਵੀ 1 ਜੂਨ ਨੂੰ ਉੱਧਰਲਾ ਸਮਾਗਮ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਸਫਲ ਨਾ ਹੋਣ, ਜਾਂ ਉੱਥੇ ਇਕੱਠੇ ਹਜੂਮ ਇਕੱਠਾ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਖਿੰਡ ਜਾਵੇ ਉਹਨੂੰ। ਉਹ ਇਹ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਰਕਾਰੀ ਚਾਲਾਂ ਸੀ ਬਾਦਲ ਦੀਆਂ, ਇਹੋ ਹੀ ਚਾਲਾਂ ਦੇ ਕਾਰਨ ਇਹ ਇੱਥੇ ਗਲਤੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਖੂਨ ਖਰਾਬਾ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਸਕਾਈ ਨਿਊਜ਼ ਪੰਜਾਬ ਵੇਖ ਰਹੇ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਦਰਸ਼ਕੋ, ਮੈਂ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਹੋਸਟ ਨੀਲ ਭੁਲਿੰਦਰ ਸਿੰਘ। ਨਵੀਂ SIT ਜਿਹੜੀ ਕੋਟਕਪੂਰਾ ਗੋਲੀਕਾਂਡ ਮਾਮਲੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਹਾਈਕੋਰਟ ਦੇ ਹੁਕਮਾਂ ਦੀ ਪਾਲਣਾ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਬਣਾਈ ਹੈ, ਉਸਨੇ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਕੋਟਕਪੂਰੇ ਗੇੜਾ ਵੀ ਮਾਰ ਲਿਆ ਹੈ ਅਤੇ ਪਤਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਬੜੀ ਛੇਤੀ ਜਿਹੜੇ ਮੁਲਜ਼ਮ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਦੁਬਾਰਾ ਜਿਹੜੇ ਬਿਆਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਲਮਬੱਧ ਹੋਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਣਗੇ। ਪਰ ਇਹ SIT ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਸਰਗਰਮੀ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਚਰਚਾ ਸੂਬੇ ਦੀ ਸਿਆਸਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਉਸ ਦੇ ਸੰਕੇਤ ਕੁਝ ਵੱਖਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਮਿਲਦੇ ਨੇ। ਕਿਉਂਕਿ ਕਿਹਾ ਇਹ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਲਿਪਾ ਪੋਚੀ ਹੈ, ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ 'ਚ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਆਈ ਵਾਸ਼ ਹੈ, ਇਸ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲਾਂ ਦਾ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਕੰਮ ਹੈ, ਪਹਿਲਾਂ ਦੀ ਜਾਂਚ ਹੈ, ਪਹਿਲਾਂ ਦੇ ਬਿਆਨ ਨੇ, ਪਹਿਲਾਂ ਦੇ ਸਬੂਤ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਨੇ,
सबका जिहड़े आई जी ने कुंवर विजय प्रताप सिंह उन्होंने या उन्होंने सिट ने जो हुण तक काम किया उसके उत्ते मिट्टी पा के जिहड़ा हैगा नवें सिरे तो काम हो रहा है। इस चो निकलना कुछ नहीं है। इस मुद्दे के उत्ते जिहड़ा सब तो सख्त विरोध सुन नूं मिलिया है या सब तो एक कह सकते हैं कि आप जेकर क्योंकि मुद्दा पंथक है मूल रूप दे विच ते पंथक विड़े चों जिहड़ी सब तो निग्गर आवाज़ आई है वह श्री अकाल तख्त साहब के साबका जथेदार सिंह साहब भाई रणजीत सिंह दे वल्लों आई है। उन्होंने बड़ी डट के जिहड़ी मुखालफत ही नहीं की। उन्होंने कोटकपुरा के उस चौंक दे विच जा के जिहड़ा हैगा हाई कोर्ट के फैसले दियां जिहड़ी कापियां ने वह भी फाड़ियां ने। सिंह साहब भाई रणजीत सिंह इस वक्त साढ़े नाल बने हुए ने स्काई न्यूज़ के नाल, असीं उन्हां दा पहला स्वागत करते हैं। सत श्री अकाल जी। वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह। तुसीं हाई कोर्ट के फैसले दियां ना सिर्फ कापियां फाड़ियां ने सगो तुसीं बाद दलील वार वार इसका तुसीं इहनूं जायज़ ठहराण की भी कोशिश कर रहे हो कि तुहाडा एक कदम क्यों तुहानूं चुकना पिया हाई कोर्ट दियां कापियां फैसले दियां कापियां जिहड़ा फाड़न दा ते इह जो विरोध तुसीं कर रहे हो उस दे विच जिहड़े तुसीं नुक्ते उभार रहे हो वह जरूर साढ़े नाल तुसीं सांझे करो प्लीज़। अपरूवर आ जिहड़े अपरूवर ने बयान दिता मजिस्ट्रेट दे अगे वह इतराज़ करे इनवैसटीगेशन ते उहदे खिलाफ़ हाई कोर्ट जाए तो हाई कोर्ट उन्हें सुने ये असीं सुनिया नहीं सी कदी क्योंकि जिहड़ा अपरूवर हुंदा उहदी एक मर्यादा हुंदी बयान देण दी उह बयान देण दी मर्यादा दे विच रह के जदों मजिस्ट्रेट बयान लै लैंदा तो बयान उहदा सीलबंद हो जाता। बयान सीलबंद हो जदों हो जाता तो वह फिर सेशन कोर्ट के जाके खुलता है जदों चार्ज लगता तो सेशन कोर्ट के इनवैसटीगेशन गई नहीं तो फाइल ही नहीं गई ट्रायल शुरू नहीं होया वो बयान खुलिया ही नहीं इत्थे जा रहा है जी इनवैसटीगेशन जुल्म कर रहा मेरे ते अफसर तो हाई कोर्ट जरा उन्हें चंगी तरह पता है भी जरा बयान दिता है वो बकायदा एक ला की मर्यादा के रह के मजिस्ट्रेट ने लिया तो इस बंदे ने दिता तो वो कंवर विजय प्रताप का कोई रोल नहीं रोल से बयान देने तो पहला उस टाइम पर कोई यदा परिवार या ये कोई पहुँच करते तो यदि सुननी बनती सी लेकिन वो भी तुम इनवैसटीगेशन रद्द करके तो क्लीन चिट नहीं दूसरे दे सकते जिड़ी कि तुम असल मुलजमान दी है ये बड़ा वाला इतराज़ साढ़ा एक तो यह आ जी। दूसरा इतराज़ यह आ कि जे जज साहब ने उन्होंने ये समझ लेना चाहिए सी केस किधर जा रहा तो किनू असं फायदा पहुँचा जा रहे हैं तो दुनिया सू देख रही है ये जरा वकील एडवोकेट जनरल रहा चौटाला का जिहड़ा जज है नहीं जिहड़ा वकील अशोक अग्रवाल हाँ जी ये चौटाला सरकार पंजाब सरकार दा जी चौटाला सरकार च एडवोकेट जनरल रहा उदों ये जिहड़ा जज आ उहदा जूनियर एडवोकेट जनरल सीगा शहरावत राजवीर सिंह जी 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 फिर उस तों बाद जदों ये चौटाला सरकार गई तो यही जिहड़ा वकील आ अशोक अग्रवाल ए बादल साहब का जनरल एडवोकेट बन गया जी तो ये आज ये वकील बन गया तो जिहड़ा जूनियर सीगा वो जज बन गया तो फैसला हो रहा उस बादल का जिहड़ा इन्हां नूं बनाउण वाले ने जूनियर जी एडवोकेट जनरल तो इसे करके ही बादल ते उहदा मुंडा पिछे रहे उन्होंने एक पुलिसमैन तो यह दरखास्त आ के एप्लीकेशन अगे कर दिता कि जो साडा ना आऊगा तो यह बेंच सुन नहीं पाऊगा दुहाई मच जाऊगी तो जज ने यू नज़रअंदाज करके जो फैसला किया सब तो व्डा जरा सा मैं तुम तो जी सिट के जोड़े राह रोकता वो एक तो सत्त के करीब तो एप्लीक एफ आई आर ने तो जड़िया एफ आई आर सब तो शुरुआत ने उन्होंने आप सिट वाली गल के उत्ते आने पर जो नुकता सिंह साहब ने उभारिया है जो जज जिन्होंने कि कुंवर विजय प्रताप सिंह मामले के जी गुरदीप सिंह एस एच ओ ने जी पटीशन पाई सी कि उन्होंने कुंवर विजय प्रताप सिंह के उत्ते इतराज़ है तो वह नहीं समझते कि एक पुलिस अफसर दूजे पुलिस अफसर जिहड़ा हैगा निरपक्षता नाल जिहड़ा हैगा न्याय दवा सकेगा उस पटीशन का जिन्हां जिहड़े बेंच ने नबेड़ा किया है वह जज साहब की कड़ियां जिहड़ियां ने भाई रणजीत सिंह उन्होंने जोड़ियां ने सियासतदानां नाल खासकर उन्हां सियासतदानां नाल जिन्हां दा इस मामले दे नाल सीधा जां असिद्धा कोई वास्ता है वह सियासतदान ने पंजाब दे साबका मुख्यमंत्री प्रकाश सिंह बादल पंजाब दे साबका डिप्टी कम गृह मंत्री सुखबीर सिंह बादल ते उन्हां दी सियासी जिहड़ी ते परिवारक सांझ है हरियाणा दे इसे
ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸਿਆਸੀ ਰਸੂਖ ਵਾਲੇ ਪਰਿਵਾਰ ਚੋਟਾਲਾ ਪਰਿਵਾਰ ਨਾਲ ਹੈ ਤੇ ਚੋਟਾਲਾ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਸਮੇਂ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਜੱਜ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਉਹ ਆਪਣੇ ਵਕਾਲਤ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਤੇ ਉਹ ਡਿਪਟੀ ਐਡਵੋਕੇਟ ਜਨਰਲ ਜਾਂ ਉਸ ਕਿਸੇ ਹੈਸੀਅਤ 'ਚ ਉਹ ਰਹੇ ਨੇ ਆਮ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪੰਜਾਬ ਐਂਡ ਹਰਿਆਣਾ ਹਾਈ ਕੋਰਟ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲਓ ਜਾਂ ਹੋਰ ਦੂਜੀਆਂ ਕੋਰਟਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲਓ ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਜੱਜ ਸਾਹਿਬ ਜੱਜ ਉਸ ਬੈਂਚ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਕਰ ਰਹੇ ਜੱਜ ਦਾ ਜਾਂ ਦੋਹਰੇ ਬੈਂਚ 'ਚੋਂ ਕਿਸੇ ਇੱਕ ਜੱਜ ਦਾ ਕੋਈ ਰਾਬਤਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕੜੀ ਜਦੋਂ ਜੁੜਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਇੱਕ ਵਿਧਾਨ ਹੈ ਇੱਕ ਪਰੰਪਰਾ ਹੈ ਇੱਕ ਰਵਾਇਤ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਕੇਸ ਤੋਂ ਵੱਖ ਕਰਨਾ ਬਿਹਤਰ ਸਮਝਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਕਿ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਨਿਆਂ ਦਾ ਮੰਦਰ ਜਿਹੜਾ ਉੱਚ ਅਦਾਲਤ ਹੈ ਸਰਵਉੱਚ ਅਦਾਲਤ ਹੈ ਹਾਈ ਕੋਰਟ ਹੈ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜੇ ਨਿਆਂ ਦੇ ਮੰਦਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਚਿੱਕੜ ਨਾ ਸੁੱਟਿਆ ਜਾ ਸਕੇ ਜਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਨਾ ਕਹੀਆਂ ਜਾ ਸਕਣ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੋਟ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਭਾਰਦੀਆਂ ਹੋਣ ਜਾਂ ਸ਼ੱਕ ਪੈਦਾ ਕਰਦੀਆਂ ਹੋਣ ਇਹ ਪਰੰਪਰਾ ਹੈ ਇਹ ਪਰੰਪਰਾ ਫਿਰ ਜੇਕਰ ਇਹ ਗੱਲ ਸਹੀ ਹੈ ਭਾਈ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਿ ਉਹ ਜੱਜ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਕਿਤਨਾ ਕਿਤੇ ਸੰਬੰਧ ਜੁੜਦਾ ਸੀ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇਸ ਕੇਸ ਦੀਆਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਨਾਲ ਤਾਂ ਬਿਹਤਰ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਉਹ ਪਰੰਪਰਾ ਨੂੰ ਕਾਇਮ ਰੱਖਦੇ ਹੋਏ ਅਦਾਲਤਾਂ ਦੀ ਪਰੰਪਰਾ ਨੂੰ ਕਾਇਮ ਰੱਖਦੇ ਹੋਏ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਕੇਸ ਤੋਂ ਵੱਖ ਕਰਦੇ ਪਰ ਫੈਸਲਾ ਦਿੱਤਾ ਅਤੇ ਜਿਸ ਦਾ ਇਤਰਾਜ਼ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤਾ ਹੈ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਜਿਹੜੀ ਸਪੈਸ਼ਲ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਟੀਮ ਜਿਹੜੀ ਬਣਾਈ ਹੈ ਨਵੀਂ ਉਹ ਕੋਟਕਪੂਰਾ ਜਾ ਵੀ ਆਈ ਆ ਬੜੀ ਤੇਜ਼ੀ ਦਿਖਾਈ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਉਸ ਵੱਲੋਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰਭਾਵ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਬੜੀ ਤੇਜ਼ੀ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹ ਬੜੀ ਛੇਤੀ ਇਸ ਕੇਸ ਨੂੰ ਨਿਬੇੜੇਗੀ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਦਫ਼ਤਰ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਇਹ ਸਪਸ਼ਟੀਕਰਨ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਕਿ 6 ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਟਾਈਮ ਤਾਂ ਹਾਈ ਕੋਰਟ ਦੇ ਹੁਕਮਾਂ ਮੁਤਾਬਕ ਹੈ ਕੇਸ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿ 1 ਜਾਂ 2 ਮਹੀਨੇ 'ਚ ਆਪਾਂ ਨਿਬੇੜ ਲਈਏ ਆਪਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਇਤਰਾਜ਼ ਇਸ 'ਤੇ ਸੁਣਨਾ ਚਾਹਾਂਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਸਿੱਟ ਨੇ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਤੇਜ਼ੀ ਨਾਲ ਉਸ ਤੋਂ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਕਰ ਲੈਣਗੇ ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਫਿਰ ਵੀ ਇਤਰਾਜ਼ ਦਰਜ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ 7 FIR ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਦਮ ਹੈ FIR ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਕਿੰਨੀਆਂ ਕੋ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੋ ਚੁੱਕੀਆਂ ਨੇ ਪਲੀਜ਼ ਇੱਕ ਤਾਂ ਜਿਹੜੀ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹ ਫਸਟ ਜਿਹੜੀ ਰਿਪੋਰਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਪਹਿਲੀ ਰਿਪੋਰਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ FIR ਜੀ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਹੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜੀ ਉਹ ਜਿੰਨੀ ਲੇਟ ਹੋ ਜਾਏ ਉਨਾ ਹੀ ਲਾ ਜਾਂ ਕਾਨੂੰਨ ਮੰਨਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਰਲ ਘਟ ਹੋਇਆ ਫੇਰ ਬਦਲ ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ ਪਰ ਇਸ ਜੱਜ ਨੇ ਇਹ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ 6 ਜਾਂ 7 ਨੇ FIR ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਪਹਿਲੀ AB ਖਾਨੇ ਵਾਲੀਆਂ 2 ਕੱਟ ਕੇ ਅਤੇ ਜਿਹੜੀ ਤੀਸਰੀ C ਖਾਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਈ ਆ ਜਿਹੜੀ ਪੁਲਿਸ ਅਫਸਰ ਨੇ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਕਹਿਣ ਤੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਲਿਖੀ ਆ ਉਸ FIR ਨੂੰ ਅਹਿਮੀਅਤ ਦੇ ਕੇ ਜਿਹੜੀ 14 ਅਕਤੂਬਰ 2018 ਵਾਲੀ 2015 ਵਾਲੀ ਹੈ ਮੈਂ ਐਗਜ਼ੈਕਟ ਡੇਟ ਨਹੀਂ ਜਿਸ ਦਿਨ ਘਟਨਾ ਹੋਈ ਸੀ ਉਸੇ ਦਿਨ ਪਹਿਲੀ FIR ਦਰਜ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਗੋਲੀ ਕਾਂਡ ਹੋਇਆ ਹਾਂਜੀ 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 ਪਹਿਲੀ FIR ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਕੇਸ ਦਰਜ ਹੋਏ ਜੀ ਉਸ FIR ਨੂੰ ਅਹਿਮੀਅਤ ਦੇ ਕੇ ਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪਹਿਲੀਆਂ FIR ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਜਿਹੜੇ ਮੇਨ ਮੁਲਜ਼ਮ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਕਲੀਨ ਚਿੱਟ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਉਸ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਤੇ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਟਰ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਹੁਕਮ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੀ FIR ਆ ਕੋਟਕਪੂਰੇ ਦੀ ਇੱਥੇ ਸਿੱਟ ਬਣਾਈ ਜਾਵੇ ਉਹ ਸਿੱਟ ਜਿਹੜੀ ਆ ਹੁਣ ਹਾਈ ਕੋਰਟ ਦੇ ਹੁਕਮ ਨੂੰ ਇਗਨੋਰ ਕਰਕੇ ਇਸ ਪਾਸੇ ਕਿਵੇਂ ਆ ਸਕਦੀ ਹੈ ਉਹ ਅਸਲ ਮੁਲਜ਼ਮਾਂ ਤੱਕ ਕਿਵੇਂ ਪਹੁੰਚ ਸਕਦੀ ਹੈ ਬੁਰਜਵਾਰ ਸਿੰਘ ਵਾਲਾ ਤੋਂ ਪਾਵਨ ਸਰੂਪ ਚੋਰੀ ਹੋਣ ਦੀ ਹੈ FIR ਦੂਜੀ ਹੈ ਕਿ ਪੋਸਟਰ ਲੱਗਣ ਦੀ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਗੁਰੂ ਸਾਡੇ ਕਬਜ਼ੇ 'ਚ ਹਿੰਮਤ ਹੈ ਲੈ ਲਓ ਤੀਜਾ ਪੱਤਰੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਫਾਟੇ ਹੋਏ ਮਿਲਣ ਦੇ 3 FIR ਤਾਂ ਇਹ ਨੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ FIR ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਕੋਟਕਪੂਰੇ ਦੀ ਅਤੇ ਬਹਿਬਲ ਕਲਾਂ ਗੋਲੀਕਾਂਡ ਦੀ ਇੱਕ 'ਚ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਫੱਟੜ ਹੋਏ ਨੇ ਜਿਸ 'ਚ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਵੀ ਫੱਟੜ ਹੋਏ ਨੇ ਅਤੇ ਸੰਗਤ ਵੀ ਫੱਟੜ ਹੋਈ ਹੈ ਦੂਜੀ FIR ਬਹਿਬਲ ਕਲਾਂ ਦੀ ਹੈ ਜਿਸ 'ਚ 2 ਸਿੰਘ ਸ਼ਹੀਦ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਫੱਟੜ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਸ 'ਚ ਇਹ ਮੋਟੀਆਂ ਮੋਟੇ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਹ ਪ੍ਰਮੁੱਖ FIR ਇਸ ਸਾਰੇ ਮਾਮਲੇ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਨੇ ਪਰ ਗੁਰਦੀਪ ਸਿੰਘ ਨੇ ਜੋ ਚੈਲੰਜ ਕੀਤੀ ਸੀ ਉਹ ਕੋਟਕਪੂਰਾ ਵਾਲੀ ਹੀ ਕੀਤੀ ਸੀ ਦੇਖੋ ਇੱਕ ਜਿਹੜੀ ਕੋਟਕਪੂਰਾ ਵਾਲੀ ਜਿਹੜੀ ਕੀਤੀ ਸੀ ਪਰ ਇਹ ਜੱਜ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਪਹਿਲੀਆਂ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਦਾਇਰੇ 'ਚ ਲੈ ਆਉਂਦਾ ਜੀ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਵੇਦਨਾ ਹੈ ਸਾਡੀ ਪੀੜਾ ਉਹ ਤਾਂ ਹੈਗੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਚੋਰੀ ਕਰਨਾ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਅੰਗ ਖਿਲਾਰਨੇ ਅਤੇ ਲਲਕਾਰ ਕੇ ਵੰਗਾਰ ਕੇ ਪਾੜਨੇ ਜੀ ਉਹ FIR ਆਮ ਸਿੱਖ ਲਿਖਾ ਰਹੇ ਨੇ ਤਿੰਨੇ ਜੀ ਉਹਨਾਂ FIR ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਜਿਹੜੇ ਦੋਸ਼ੀ ਸੀ ਜਿਹੜੀ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਸੀ ਉਹ ਤਾਂ ਕਲੀਨ ਕਰਤੀ ਹਾਈ ਕੋਰਟ ਨੇ ਜੀ ਉਸ ਜਿਹੜੀ ਕਲੀਨ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਲੀਨ ਚਿੱਟ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਅਫਸਰ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਕਰਤਾ ਨਵੀਂ ਸਿੱਟ ਉਹਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਵਿਚਾਰੂਗੀ ਮੇਰਾ ਸਵਾਲ ਇਹ ਆ ਜੀ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬੇਅਦਬੀ ਦਾ ਮਾਮਲਾ ਕਿਵੇਂ ਅੱਗੇ ਲਿਆ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹੀ ਹੋਊਗਾ ਨਾ ਕਿ ਇਹ ਜੀ ਇਹ ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਗਲਤੀ ਨਾਲ ਇਹ ਗੋਲੀ ਵੱਜੀ ਆ ਅਤੇ ਚਲੋ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਸਜ਼ਾ ਦੇ ਦਿਓ ਕਿਸੇ ਸਿਪਾਹੀ ਨੂੰ ਲੇਕਿਨ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜਾ ਬੇਸ ਆ ਜਿਹੜੀ FIR ਜਿਹੜੀ ਬੇਸ ਆ ਇਹ ਤਾਂ ਕੜੀ ਆ ਦੂਸਰੀਆਂ FIR ਤਾਂ ਕੜੀ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਇਹ ਤਾਂ FIR ਆਪਣੇ ਆਪ ਨਾਲ ਜੁੜ ਜਾਂਦੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲਿਖਣ ਦੀ ਵੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦੀ ਇਹ ਲਿਖਵਾਈ ਸੀ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਵਿੱਚੋਂ ਕੱਢਣ ਦੀ ਕਿ ਇੱਕ ਅਣਪਛਾਤੀ ਪੁਲਿਸ ਗੋਲੀਆਂ ਮਾਰ ਗਈ
एक थाने का मुंशी जरा दस सकता है कि मैं किस पुलिस अफसर कि राइफल दी किनिया गोलियां दी उन्हें वापस किनिया दतिया जी ये सीएम होके क्यों नहीं दसदा जी ये झूठ क्यों बोलता तो ये जी सरकार की इस गलती हुई सरकार ने जदों इन्हें बार बार धक्के कहा जज ने कि नहीं मैनू अज ही मैं टाइम देना अज ही मैनू दसो अज ही मैनू ए करो इन्हें टाइम नहीं दिता सरकार को लेकिन सरकार ने सहमति देती कि असी जी सिट बनाओगे असीन प्रवान करा ये जी प्रवानगी से वो जज का राह नहीं रोकती जज के इस फैसले का राह रोकना चाहिए सी जज के इस फैसले के खिलाफ डबल बेंच से जाना चाहिए सी सुप्रीम कोर्ट जाना चाहिए सी तां साडी इन्वेस्टिगेशन सिरे लग सकती सी नहीं लग सकती जी खैर सरकार वालों जिहड़ा हैगा जो सीनियर मोस्ट कैबिनेट मंत्री ने तृप्त रजिंदर सिंह बाजवा उन्होंने स्काई न्यूज़ से ही दो चार दिन पहला इंटरव्यू च स्पष्ट किया कि सरकार जल्दी जी सुप्रीम कोर्ट जा रही है इस मामले में लैके पर वो सुप्रीम कोर्ट जाके सरकार किस हैसियत खड़ती है क्योंकि एक पास पालना जी है ये कह रहे बेंच के फैसले की हाई कोर्ट दी हो चुकी है सिट बन चुकी है तो सिट काम कर रही है वो खैर वखरा एक वखरी चर्चा का कानूनी नुकत्या नाल की जाने वाली चर्चा का विषय है दो वख वख या तीन वख वख एफ आई आर की गल की है वो मुताबिक भी जोड़ा है एक ये पहलू भी है कि उन्होंने केस वखरे तौर के उत्ते अदालत चल रहे हैं पर कोविड का टाइम होने करके सुनवाइया डिले होने करके उन्होंने काफ़ी देरी होंगी जा रही है पर सियासी तौर पर देखा जाए तो समा बड़ा नाजुक चल रहा पंजाब का सिंह साहब हूँ जोड़ा आप अगला प्रोग्राम देने जा रहे हैं कि मोर्चा द्वारा लगेगा कि 1 जून में जो सूँ पता लग रहा है कि इकट्ठ किया जा रहा उस जोड़ा है कोई नवा व्डा ऐलान होएगा या की रणनीति की है जिनी कि दस सकते हो जो रणनीति मेरे ख्याल दसनी जिनी कि दसनी बनती है साढ़े पहला भी जोड़े साढ़े कांड हुए ने व्डे व्डे प्रकाश सिंह बादल की सी एम की दरम्यान हुए ने तो एक जवाबदेही जी बनती होंगी है जो जस्टिस लेना होंगे वो सरकार ही लैके देती है जी व्यक्तिगत असी नहीं लै सकते जी व्यक्तिगत असी प्रभाव पा सकते हैं सरकार से प्रभाव बना सकते हैं कि जस्टिस दो जी हूँ प्रभाव मैक्सिम पाऊगा क्योंकि इलेक्शन आ रहे हैं जो प्रोमिस किए ने सरकार ने उन्होंने पूरा करने जो वचन किए ने जवाबदेही देनी पेगी लेकिन जड़ा वालों के असी मोर्चा लावे असी मैं उन्होंने गलों नहीं आ रहा जी मैं नाम मोर्चा लाने से पहले दिन तो कहता सी मोर्चा बहुत वड्डा किसानी मोर्चा लगा हुआ वो मोर्चे के चलद करोना के होंद असी बड़ी सीमित सोच रख के अपना प्रभाव जोड़ा सरकार से इस तरीके ही बना सकते हैं जोड़ा वो असी बना रहे हैं तो असी पूरी स्टडी करके जी जजमेंट है वो स्टडी करके सारा कुछ करके सरकार से मैक्सीम असी पोलिटिकल मैक्सीम दबाव बनावे कि ये अजे भी थोड़ा डुल्या बेर का कुछ नहीं बिगड़िया अजे भी इमानदारी के नाल तुसी कर सकते हो जो तो सरकार जस्टिस करना चाहे चोर नू चोरी के इल्जाम फड़िया जाए तो कोई इतराज नहीं करता जी लेकिन तुसी आने बहाने नाल वो लंबा लै जो खिंच के ते वो साडी कौम लई जिहड़ा बड़ा नुकसानदेह साबित होया पहला ते हुण भी होगा असी जिहड़ा पहली तरीक नू की हो रहा सानू इहदा ज्ञान नहीं पहली तरीक नू 6 जून के महीने च असी 6 जून तक जिहड़ा एक समागम हुंदा या एक दिन होंगे ने लोग याद करते हैं ऑपरेशन ब्लू स्टार वाला पहली जून वाला दिन दबाउन करके ही इतने गोली चली सी उधर जी बैबल कला या कोटपुरे भी पहली जून नू उधरला समागम जिहड़े वो सफल ना होण या उत्थे इकट्ठे हजूम इकट्ठा ना होवे खिंड जावे उन्हों ये सारे जिहड़ियां सरकारी चालां सी बादल दीआं इहो ही चालां दे कारण ये इत्थे गलतियां होईआं ते इत्थे खून खराबा होया सी असीं किसी भी तरीके नहीं चाहते कि सिख कौम का कोई नुकसान होवे कोई किसी बच्चे की जान जाए असी जो साडे को समर्था है साडे को गिनती आ असी वोट दे के सरकार चुननी आ तो साडे को बहुत कुछ आ असी सियाणप दे नाल एक राय बना के सरकार नू मजबूर करिए या जिहड़े भी आने वाली सियासी पार्टियां ने उन्होंने साडा पता लगे कि असी चाहते की हाँ जी उन्होंने गांह अपना झंडा की बना जी श्री अकाल तख्त साहब के सबका जथेदार भाई रणजीत सिंह उन्होंने असी गलबात कर रहे हैं दो क सवाल जोड़े नुकते ने होर थोड़े जे विषय तो हटके ने वो पूछने भी जरूरी ने एक फिल्म एक्टर अमिताभ बच्चन ने दिल्ली कमेटी नू गुरुद्वारा रकाबगंज साहब विखे गुरु तेग बहादुर जी के नाँ पर बन रहे कोविड केयर सेंटर लिए 2 करोड़ की RTGS की है जिहड़ी 3 तरीक नू की है तो 9 तरीक नू उन्हां दे खाते च आई है तो अमिताभ बच्चन नाल फोन पर भी जिहड़ी दिल्ली कमेटी के प्रधान ने सिरसा मनजिंदर सिंह सिरसा उन्हां नाल गल हुई है तुसीं की इहदे च कौम नू सेध देना चाहोगे क्योंकि
कहा जा रहा है कि अमिताभ बच्चन का वड्डी भूमिका सी जदों सिख नसलकुशी हुई है इंदिरा गांधी की हत्या तो बाद ते इस व्यक्ति तो जड़ा है इस तरह का फंड लेना नहीं बनता जी। एक तो जिहड़े बंदा जिहड़ा बंदा इच इनवॉल्व है अमिताभ बच्चन भी है उहदा भी ये फर्ज नहीं बनता कि जो उन्हें दान देना है तो इस तरीके ना देवे कि साढ़े ते आसान चढ़ा के वह खून का मुल दे रहा है तो असी ये साढ़े लीडर जिहड़े ने दलाली का काम दे के इहनू काल तख्त ते लिया के जी चलो जो कुछ हो गया भुल जाओ जी ये साडियां रवायतां नहीं हन जी। जिहड़ा अमिताभ बच्चन ने पैसा दिता वह बकायदा उहदे लई दलाल ने एक तो प्रबंधक कमेटी का मैंबर ही बंबे का वह हर काम च दलाली करता एक उस दलाल के नाल एक साडा दलाल है प्रबंधक कमेटी का प्रधान जिहड़ा इस वेले प्रधान है सरसा जिन्हें सरसे वाले माफ़ी दवाने च बड़ी अहम भूमिका निभाई तो ग्रंथियों गाल मंदा तक भी कटिया रोह भी पाया कि जे ना मने तो इदा होगा तो ये फेमस होने करके ही ये थ्रू जी गल चली तो उस गल दे विच उन्हें पैसे दिते सी ज़्यादा असल में जदों उन्हें डायलिसिस सेंटर जिहड़ा ते ये जिहड़ा एम आर आई दी मशीन दित्तियां ने तो उदों ये जिहड़ा सरसा सी दबा गया सी सरसे नूं ये सी कि हो सकदा ये ना ही ना लवे अपना तो ये पैसे जिहड़े मैनूं हजम हो जाण तो उन्हें पैसे दिते सी रकम बहुत वड्डी हुण भी जदों ये 2 करोड़ की गल आई तो सरसे ने उहदी बड़ी तारीफ की थी इस करके क्योंकि उहदे जिहड़े विच दलाल लैके आए सी उहनूं ते जिन्हां ने विच पै के ते पैसे दवाए ते इत्थे दिखाया सारा कुछ तो उन्होंने दिखाने लिए इन्हें बड़ी तारीफ की कि ये बहुत वड्डा अदाकार आ जिन्हें उन्हें सिखां दे हक च ए लफ्ज़ कहे तो मैं उन्हों का बहुत बहुत धन्यवाद करदा क्योंकि लफ्ज़ बड़े महंगे ने उदों सरसे नूं ये नहीं इन्हें नहीं समझ आई भी ये जिहड़े पैसे लै रहा है इन्हां दी आफ्टर ऑल इन्हां साडा सिखां दा खून जिहड़ा रुला है तो जिहड़ा खून दे नाल जिहड़े हथ लिबड़े ने उन्हां हत्थां चों सिख कदी दान नहीं ने दिंदे सिख तो आप तो दानी ने सिखा ने आल ओवर वर्ल्ड दे विच सेवा की आ कोरोना की या किसी भी मुसीबत दे विच सिखा ने सेवा की अपने दसा नौवां की किरत चों इत्थे अकबर पातशाह दीआं दित्तीआं जगीरां नहीं कम आईआं इत्थे सिखा दा टका टका कम आया तो गुरु ने उसे नूं प्रवान किया ये सरसे नूं समझ लेना चाहिए सिख हिस्टरी का पता नहीं ये बेलोड़े जै तो बेगैरत जै तो निगुरे जै लोग जिहड़े ने बिजनेसमैन साडीआं संस्थावां ते बादल की वजह ना काबज हो गए इन्हों धर्म का ज्ञान है नहीं एक तो सरसे ने जदों तारीफ की तो उस समय अपने ब्लॉक के अमिताभ बच्चन ने नोट लिखा कि मैं देख रहा कि सिर्फ 2 करोड़ की गल हो रही है पर मैं तुम्हें तो दसना चाहना कि मैं 10 करोड़ रुपया दिता पहले दिन डायलिसिस सेंटर मैं बनाया एम आर आई मशीन मैं अपनी नानी नाना तो माँ की याद भी दी तो ये नानी नाना तो माँ जी अमिताभ बच्चन याद है तो सरसे याद नहीं इन्हें क्यों नहीं दस्या मैं सरसे कैमरे के थ्रू मीडिया के थ्रू पूछा कि जोड़ा डायलिसिस सेंटर जरा बनाने वाला एन जी ओ तू कह रहा केरला तो आया सानू बारे जानकारी दे सिख कौम जानकारी दे कि तेरी डील की हुई है डील की लिखी गई है इस बंदे ने सानू दस्या नहीं अज अमिताभ बच्चन ने आप जदों कहा 10 करोड़ तो इस तो अलावा एक होर परिवार है जिन्हें पैसे दिते एक जरा इंटरनेशनल मंगता बिठाया ने रणजीत सिंह ग्रंथी जरा बंगला साहब वो सवेर तो शाम तक जरा पैसा मंगता वह पैसा जरा विदेशों चो आया इस पैसे नाल इसने सरसे ने अपनी शोहरत बनाई अपनी मंजे दिखाई जा रहा बैड ही दिखाई जा रहा अजे 40 बंदे कल आए ने ये को तो नहीं तो अजे तक करोना सारा अपना प्रभाव पा गया तो अजे तक ये बैड ही दिखाई दे रहा तो और टीवी नू खास करके इंटरनेशनल टीवी नू अद्धे अद्धे घंटे बाद इहदी एडवरटाइजमेंट आ रही उत्ते करोड़ों रुपये दे रहा वो दे रहा गुरु की गोल चों तो साडी कौम का जिहड़ा ये नुकसान कर रहा जान बुझ के सब कुछ जानदिआं होइआं इहने पैसे लै ते वरते ते साडी कौम तो लुका के वरते ते अज इह झूठ बोलदा पिआ कि मैनूं पता नहीं सी कि पैसे अमिताभ बच्चन कोल आए कि एडा भोला बंदा तेनू पता ना हो अमिताभ बच्चन कौन है तो मैनू पैसे कितों आ रहे ये जिहड़ा ट्रस्ट है वह बच्चन परिवार का है तो खाते च पैसे आ रहे तो इहनू समझ ना लगे इस बंदे ये बंदा असल च दलाल आ तो दलाल आ साडे ग्रंथियां दे दरम्यान तो बादलों के दरम्यान सत्ता का तो ये इस बंदे ने अपनी खेड खेडी सी पूरी नहीं हुई मैं सिख कौम नूं अपील करदा कि इन्हां नूं बाहर कढ़न लई इस लाणे नूं बाहर कढ़न लई इन्हां दीआं गल्लां च ना आओ इन्हां दीआं तस्वीरां ना देखो कैमरे ते
इन्हों की कारगुजारी एक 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 मैं देखना मैं कभी मिलया नहीं गा गोल्डन होटल वाला उसका मालिक आ जो बार्डर से जिदा होटल है वो जदों का मोर्चा लगा उत्थे लंगर लाया उन्हें अपनी दसा नौ की किरत चो लंगर लाया और 50,000 रुपये तो वध रोज़ पानी दे रहा म कीमत का पीण लई उत्थे उन्हें कभी नहीं अपना टीवी पर दिखाया कि सानू उन्हें नहीं प्रधान बना लेना चाहिए गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी का। राधा स्वामिया ने सेवा की निरंकारिया ने 24 अप्रैल में जो बाबा मरिया से याद के बड़ा वड्डा हजूम इकट्ठा करके खून दान दिता करोना लिए उन्होंने अपनी ऑक्सीजन दान की आप प्रबंधक कमेटी उन्होंने सौंप दीए तो ये जड़िया लफाफेबाजिया जड़िया कैमरे घट्टो घट्ट 1,00,000 रुपया रोज का गुरु की गोरख चो दे रहा। मैं अज जानकारी मिली है अज जरा प्रबंधक कमेटी के खजानची आदि खजाने के 30,00,000 रुपया घट रहा जी ऑडिट फर्क आ रहा ऑडिट फर्क आ रहा हाँ आज की तरीक च मैं कह रहा 30,00,000 रुपया घट रहा तो सैकटरी प्रधान दोवां दे पीए जिम्मेवार जी ये साढ़े जरा गदर पै रहा इस संगत जी बड़ी गंभीरता ना लवे इन्हों दियां लफाफेबाजियां ते इन्हां दे अथरू ना देखे ये अज रो के दिखा रहा मैनूं करोना हो रहा दिने रात टीवी दे के अपने आप नूं कमेंट्री आप कर रहा अज कह रहा मैनूं करोना हो रहा ये की ड्रामेबाजियां ने जी। असी गल कीती है श्री अकाल तख्त साहिब दे साबका जथेदार रणजीत सिंह उन्हां दे नाल सवालों के उन्होंने जवाब दिए ने सिट बारे उन्होंने सवाल किए हैं तो उस तो बाद जो है दिल्ली कमेटी वालों जो काम किया जा रहा उसके बारे उन्होंने जवाब देंदे हुए बड़े वड्डे ते बड़े अहम सवाल जड़े ने खड़े किए ने खासकर दिल्ली गुरुद्वारा कमेटी के उत्ते दिल्ली गुरुद्वारा कमेटी के प्रधान मनजिंदर सिंह सिरसा के उत्ते जेकर इन्ह सवालों के आप कण भर भी सच्चाई आप समझ सकते हैं क्योंकि एक बड़ी वड्डी हस्ती ने भाई रणजीत सिंह होनी ये कोई राह चलती गल तो करे नहीं पर सवाल बड़े गंभीर ने तो इन्हों के जवाब भी मेरे ख्याल देने पैणगे क्योंकि जनता की कचहरी के सवाल होए ने तो इन्हों के जवाबों की उड़ीक भी पूरी जनता पूरी संगत न है तो समा असी उम्मीद करा कि सिरसा साहब जरूर किसी भी पब्लिक डोमेन जाके जरूर इन गलों स्पष्ट कर नहीं तो ये जो बहुत ही जिस तरह के सवाल उठे ने खासकर पैसे लैके फंड लैके या कोविड के वास्ते अमिताभ बच्चन के परिवार के वलों जो पैसा कई गुणा वध दिता गया होने के दावे पेश होने लग पे ने 2 करोड़ की गल नहीं है तो 10-20-50 करोड़ तक गल जाती नज़र आ रही है तो ये स्पष्ट करने जड़े ने बहुत जरूरी हो गए हैं। बहुत शुक्रिया सिंह साहब।